हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? हिंदू धर्म से हैं तो ये रीति रिवाज जानते होंगे कि किसी को शादी करने से पहले पेड़ के साथ शादी करवाया जाता है। वो पेड़ केले का पेड़ हो सकता है और आम का भी पेड़ हो सकता है, लेकिन ये घटना बहुत अजीब है जो मैं बताने वाला हूँ आपको। ये व्यक्ति भारत में है। इस व्यक्ति ने अंधविश्वास के चलते एक कुत्ते के साथ शादी कर लिया था। इस तरीके का घटना बहुत सारे घटे हैं अब तक। आप इंटरनेट में सर्च करके घटनाओं को देख सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो जरूर शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिए।